5 ऐसे जानवर जिन्हें इस्लाम में मारने की इजाजत है और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी इन्हें मारने का हुक्म दिया है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि 5 जानवर ऐसे हैं जिन्हें मारने में कोई गुनाह नहीं। नंबर 1, चूहा, जो बीमारी फैलाता है और आग का खतरा बनता है। ये खाने को गंदा करता है और चीजें कुतर कर नुकसान पहुँचाता है। नंबर 2, बिच्छू, जहरीला और जानलेवा। इसका डंक इंसान की सेहत के लिए बड़ा खतरा बन सकता है। नंबर 3, कौआ, जो दूसरों के अंडे और बच्चों को तबाह करता है। ये अक्सर गंदगी में रहने वाला और नुकसानदायक परिंदा है। नंबर 4, चील, जो शिकार करता है और नुकसानदेह होता है। ये छोटे जानवरों और परिंदों को झपट लेती है। नंबर 5, काटने वाला कुत्ता, जो हमला करता है और इंसान की जान को खतरे में डाल सकता है। ऐसे पागल या खतरनाक कुत्तों को रोकना जरूरी है।